नमस्कार, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है, कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा एलडीसी की भर्ती कराई गई थी और उसकी टाइपिंग के लिए लिस्ट भी जारी हो चुकी है कि कौन कौन कैंडिडेट टाइपिंग के लिए क्वालिफाई किया है। तो अब आपका जल्द ही टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, उसकी एग्जाम डेट जारी हो गई और किस तरह की टाइपिंग होगी, हिंदी का कितना टाइम मिलेगा, इंग्लिश में कितना टाइम मिलेगा और कैसे आपको टाइपिंग करने है, उसके दिशा निर्देशक, उसके एडमिट कार्ड संबंधी हर एक चीज की तरफ से एक कर्मचारी चयन बोर्ड ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तो आपके साथ हर एक चीज डिस्कस करने वाला हूं, आप मेरे साथ आखिर तक जुड़े रहना। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। आप हमारा व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देखते हैं जो कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया उसके बारे में। तो जैसा कि आप देख रहे हो, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसमें क्या लिखा है कि लिपिक ग्रेड सेकंड या कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती जो 2024 वाली थी, उसमें टंकणक मतलब जो टाइपिंग होती है हिंदी और इंग्लिश, उसका टाइम टेबल जारी हो गया, उसकी एग्जाम की डेट भी जारी हो गई है। तो लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक जो टंकणक है, जो टाइपिंग परीक्षा है और दक्षता परीक्षण है, जो एफिशिएंसी टेस्ट है, उससे संबंधित आपका टेस्ट कब चलेगा? 21 जनवरी से लेके 24 जनवरी, मतलब आपका 4 दिन ये पेपर चलने वाला है। 21, 22, 23, 24, 25, 5 दिन होने वाला है। इसमें हर एक शिफ्ट होगी, एक दिन 2 शिफ्ट है। तो सुबह 10 से लेके दोपहर 12 की एक शिफ्ट है। दूसरी शिफ्ट क्या है? शाम 3 से लेके शाम 5 बजे की दूसरी शिफ्ट है। एक दिन में 2 शिफ्ट में एग्जाम होगा और ये 21 जनवरी से लेके 25 जनवरी तक आपका पेपर चलने वाला है। अब देखते हैं इसमें आपका कैसे आपको अपना एग्जाम देना है और कितना आपको टाइमिंग मिलेगा, वो भी चीज अपने देखते हैं। सबसे पहले बात करूं तो आपका हिंदी का जो टाइपिंग होगी उसमें 10 मिनट मिलेगी हिंदी टाइपिंग के लिए, मतलब वो 25 नंबर का होने वाला है। उसमें आपको मिनिमम 9 नंबर तो लेके ही आने हैं। फिर अंग्रेजी की जो टाइपिंग होगी उसमें भी 10 मिनट मिलेंगे, वो भी 25 नंबर का, और उसमें भी आपको 9 नंबर लेके आने होंगे। हिंदी की जो एफिशिएंसी टेस्ट है उसके लिए 10 मिनट की होगी, 25 नंबर का होगा, 9 नंबर मिनिमम है। इंग्लिश का एफिशिएंसी टेस्ट 10 मिनट आपको दी जाएगी, 25 नंबर का होगा और 9 नंबर आपके लिए मिनिमम है। मतलब टोटल होगा आपका वो कितने नंबर का होगा? 100 नंबर का। मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क कितने हैं आपके? 4 नीम 36 नंबर आपको मिनिमम लाने ही होंगे। बाकी जो मेरिट बनेगी वो एक अलग बात है, इतने तो आपको मिनिमम चाहिए ही चाहिए अगर आपके पेपर के अंदर अच्छे नंबर आए हैं। ठीक है। टोटल टाइमिंग जो आपकी है, जो टाइमिंग आपको मिलेगा वो 40 मिनट मिलेगा। 10-10 मिनट के 4 स्लॉट आपको मिलने वाले हैं। अब आपको क्या करना है, आप लोगों को सभी को कमेंट करके ये बताना है कि आपके नंबर कितने बन रहे हैं जो आप क्वालिफाई हुए हो। जो 15 गुना की लिस्ट आई है टाइपिंग के अंदर, फिर अपन एक कट ऑफ वीडियो बनाते हैं कि फाइनल कट ऑफ मेरिट क्या रह सकती है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो कमेंट करके सभी कैंडिडेट जरूर बताना कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं। तो अब आपके एडमिट कार्ड कब जारी होंगे? तो 17 जनवरी को आपको एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं शाम को 5 बजे। तो जिन लोगों ने डाउनलोड नहीं किया अभी तक एडमिट कार्ड, तो वो डाउनलोड कर लें और 21 तारीख से आपका पेपर स्टार्ट हो रहा है। जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है, टाइपिंग के लिए बुलावा आया है, उन सभी को बेस्ट ऑफ लक। स्टडी इंडिया परिवार की तरफ से अच्छे से अपनी टाइपिंग दे के आए और कमेंट करके जरूर बताएं आपके कितने नंबर बन रहे हैं, फिर अपन फाइनल मेरिट डिस्कस करेंगे। बाकी जो ये पूरा जो नोटिफिकेशन आता है वैसे ही आया है कि आपको इस तरह के ड्रेस कोड होना चाहिए, ये चीज नहीं लेके जानी, 1 घंटे पहले पहुंचना है परीक्षा सेंटर से, इन चीजों का ध्यान रखना है, आधार कार्ड लेके जाना है, फोटो लेके जानी है, अपनी आईडी पासपोर्ट सब लेके जाना है। ये सारी चीजें इसमें दे रखी है। तो इन सब चीजों का आपको जो बेसिक जानकारी है वो आपको पता होनी चाहिए। और ये पूरा नोटिफिकेशन आया है। अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो हमने टेलीग्राम ग्रुप में सेंड कर दिया, वहां से आप इसको नोटिफिकेशन को ले सकते हैं और देख सकते हैं। तो जैसे इस भर्ती से और कोई अपडेट आएगी तो आपको अलग से वीडियो बना के बता दी जाएगी। जब भी आपका फाइनल रिजल्ट आएगा उसके बारे में बता दिया जाएगा, डीवी कैसे होगा वो भी बता दिया जाएगा। राजस्थान संबंधी जो भी अपडेट होगी, सेंट्रल गवर्नमेंट संबंधी जो भी अपडेट होगी, रेलवे संबंधी जो भी अपडेट होगी, सारी टाइम टू टाइम आपको इस चैनल पे मिलने वाली। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ जुड़े रहें। तो आज की अपडेट यही थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद, धन्यवाद।